हाय दोस्तों वाइन मेकिंग की इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम ग्लो बेल से बियर बनाने जा रहे हैं। दोस्तों ये ग्लो बेल का आपको पता ही है कि यह कितनी गुणकारी बूटी है। इससे कई रोग ठीक हो जाते हैं। जिनको बुखार वगैरह हो उनको भी इसका काढ़ा वगैरह दिया जाता है। तो ये बहुत ही उत्तम एक औषधि है। तो आज हम इससे बियर बनाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए हमने ये फ्रेश बेल ली है गिलो की। तो इसके हम डंठल और पत्ते इसमें डालेंगे। तो हम सबसे पहले डंठल जो है उनको दोस्तों हम छोटे छोटे पीस में काट लेंगे और हम साथ में कुछ पत्ते भी ले लेंगे। तो दोस्तों यह देखिए, ये मैंने बेल को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये इसके डंठल और ये पत्ते भी देखिए मैंने ये छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अभी दोस्तों सबसे पहले हम इनको धोएंगे अच्छी तरह पानी के साथ। तो दोस्तों धो लेने के बाद हम इसको आग पर पकाएंगे। इसका दोस्तों हमको पका कर अच्छी तरह काढ़ा बना लेना है। जब ये जो पानी जब काफ़ी सूख जाएगा इसमें, तो ये बहुत घना हो जाएगा ये जो काढ़ा है। तो हम इसको उतार कर ठंडा कर लेंगे। तो दोस्तों यह देखिए ये पकने शुरू हो चुका है। तो दोस्तों इसमें मैं थोड़ी सौंफ डालने जा रहा हूँ। दोस्तों इसको अच्छी तरह पका लेना है। इसका पानी थोड़ा सूख जाए तब इसको हम उतार लेंगे। तो दोस्तों ये देखिए इसका काफ़ी पानी इसमें से सूख चुका है। ये देखिए इसका रंग भी सुनहरी हो चुका है। तो दोस्तों अभी हम इसको उतार लेंगे। तो दोस्तों किसी बर्तन में ठंडा पानी डालकर इसे रख दीजिए ताकि यह भी ठंडा हो जाए। दोस्तों आप चाहो तो इसमें होप फ्लावर भी डाल सकते हो। दोस्तों मैंने अमेज़ॉन से मंगवाए थे होप फ्लावर, लेकिन मुझे अभी तक डिलीवर नहीं हुए। तो मैं ये होप फ्लावर के बिना ही ये बना रहा हूँ। मैं इसमें दोस्तों ग्रेन्स वगैरह भी नहीं डालूँगा सिर्फ। तो दोस्तों मैं सिर्फ ये ग्लो बेल का ही काढ़ा लूँगा। ये दोस्तों बहुत बढ़िया बनेगी बियर। दोस्तों ये सेहत के लिए भी बहुत बढ़िया रहेगी। ये दोस्तों ये जिंजर बियर भी इस तरीक़ा से ही बनाई जाती है। किसी दिन मैं जिंजर बियर भी बनाऊंगा, उसकी वीडियो भी अपलोड करूंगा यूट्यूब पर। तो दोस्तों हमारे इंग्रेडिएंट्स रेडी है। तो दोस्तों शुगर हम 1 लीटर पानी के पीछे दोस्तों 1.5 से 2 ग्राम हम इसमें शुगर डालेंगे। दोस्तों थोड़े हम इसमें गुलाब के फूल डालेंगे। दोस्तों मैं भूल गया था, गुलाब के फूल हमने पहले ही पानी में पका लेने थे। तो दोस्तों आप बाद में भी डाल सकते हो। तो दोस्तों हम इसमें कुछ लौंग, इलायची और सिनेमन स्टिक भी डालेंगे। और दोस्तों इसमें हम आधा नींबू डालेंगे। आधे से भी थोड़ा कम ही डालेंगे। थोड़ा हमें नींबू का पील भी इसमें डालेंगे।
तो दोस्तों हम इसमें आधा चम्मच ईस्ट डालेंगे। ईस्ट ये स्पेशल वाइन बनाने वाला ईस्ट है, ये हम यूज़ करेंगे। तो दोस्तों हम इसमें ये उबले हुए डंठल है ग्लो बेल के, कुछ ये भी डालेंगे इसमें। तो दोस्तों ये कांच का जार छोटा, इसमें मैं ये बनाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों जो काढ़ा हमने तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे जार में। दोस्तों ये काढ़ा का देखिए कलर कितना बढ़िया आया है। तो दोस्तों अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। दोस्तों ये जो काढ़ा है अभी ये थोड़ा वार्म है, तो इसमें ये शुगर बढ़िया घुल जाएगी। तो दोस्तों सभी इंग्रेडिएंट्स जो लौंग इलायची और बाकी जो सब कुछ है हम धीरे धीरे करके सभी कुछ इसमें डाल देंगे। तो दोस्तों नींबू का हम थोड़ा पील इसमें डालेंगे, जो छिलका होता है नींबू का वो हम इसमें डालेंगे थोड़ा। और दोस्तों आधा नींबू हम इसमें डाल देंगे निचोड़ कर। तो दोस्तों ये रेड स्टार का ईस्ट है, ये सबसे बढ़िया क्वालिटी का दोस्तों ईस्ट है। ये आप चाहो तो अमेज़ॉन से मंगवा सकते हो। अगर कुछ लोग ब्रेड बनाने वाला ईस्ट यूज़ करना चाहे तो वो भी कर सकते हो। ब्रेड बनाने वाली ईस्ट से दोस्तों थोड़ी स्मेल आता है वाइन या बियर से, और ये नीचे गार बहुत बैठ जाता है जार के, इसलिए वो मैं कम ही यूज़ करता हूँ। अभी मैं ये वाला ही यूज़ करता हूँ ज़्यादा, ये रेड स्टार का ही। इसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया होती है रेड स्टार के ईस्ट की। तो दोस्तों एयर लॉक ट्यूब लगा देना है। तो दोस्तों ये थोड़ा बच गया है, ये देखिए ये काढ़ा, ये दोस्तों मैं पी लूँगा। ये बहुत ही बढ़िया औषधि है, ये बुखार वगैरह नहीं होता इसे पीने से। तो ये जो बच गया है ये मैं ऐसे ही पी लूँगा। दोस्तों ये कुछ मैंने डंठल लिए थे, ये मैं भूल गया था, ये भी मैं इसमें डाल लेता हूँ। थोड़े उबले हुए डंठल गिलो बेल के। और दोस्तों इसको अच्छी ही तरह कसकर ढक्कन को लगा देना है। तो दोस्तों ये देखिए ये हमने इसमें सब कुछ डाल दिया है। दोस्तों जब ये 15 दिन तक फर्मेंटेशन होगा उसके बाद में यह पीने के लिए रेडी हो जाएगा। तो 15 दिन बाद में इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूँगा जब यह रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए ये 8 घंटा बाद ये देखिए ये फर्मेंटेशन होना शुरू हो चुका है।
ये बढ़िया फर्मेंटेशन हो रहा है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। कोई भी क्वेश्चन पूछना हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।